हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे एसएससी सीजीएल 2019 प्रीलिम्स के बारे में। तो ये वीडियो मैं हिंदी में इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि एसएससी सीजीएल 2019 का जो प्रीलिम्स है वो एक नेशनल लेवल एग्ज़ाम है, और क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे भी होते हैं कि वो वेस्ट बंगाल से नहीं बिलोंग करते, तो मैं इसीलिए इस वीडियो को बंगाली में नहीं बना रहा हूँ और इसको हिंदी में बना रहा हूँ। तो जिसको तकलीफ़ होगी वो प्लीज़ माफ़ करें मुझे, क्योंकि हिंदी के अलावा और भी कोई वर्नाकुलर लैंग्वेज में मैं नहीं बना सकती इस वीडियो को, क्योंकि व्यूअर सारे नेशनल लेवल में फैले हुए हैं। तो जैसे कि एसएससी सीजीएल 2019 का प्रीलिम्स मार्च में हुआ था, मार्च के 4 से आरंभ हुआ था, और 2018 का जो प्रीलिम्स है अगर उसको हम बारीकी से एनालिसिस करें तो 2019 के प्रीलिम्स का एक्सपेक्टेड कट ऑफ कुछ हम अनुमान लगा सकते हैं। पहले हम बात करेंगे कि एसएससी सीजीएल का जो एग्ज़ाम होता है वो 3 टायर्स में होता है। पहले प्रीलिम्स होता है, उसके बाद टायर 2 जो मेंस एग्ज़ाम होता है, और उसके बाद टायर 3। वो पोस्ट जो है वो 3 ग्रुप्स में डिवाइड कर दिए जाते हैं। एक है फर्स्ट जो है प्रेफरेंस 1 असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का होता है, दूसरा जो है जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर ग्रेड 2 का होता है, और तीसरा जो अदर पोस्ट होता है उसका होता है। तो ये 3 पोस्ट के लिए कट ऑफ डिफरेंट रहता है। जनरली असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए कट ऑफ सबसे हाई रहता है। तो अगर हम बात करें एसएससी सीजीएल 2018 के प्रीलिम्स के बारे में, तो हम देख सकते हैं कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का जो प्रीलिम्स का कट ऑफ था वो 170 के आसपास था यूआर कैटेगरी के लिए, और जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर का जो था वो 165.96 वो था। एवं जो एसएससी सीजीएल का जो अदर पोस्ट्स है उसका कट ऑफ कुछ 137.07 था यूआर कैटेगरी के लिए। मैं फिर से बता रहा हूँ, एसएससी सीजीएल जो असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का प्रीलिम्स का कट ऑफ था वो 170 था, और जो जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर ग्रेड 2 का था वो 165.96 था, और जो अदर पोस्ट के लिए है तो उसका कट ऑफ 137.07 था। लेकिन हम सब जानते हैं कि जो नॉर्मलाइजेशन हो रहा है एसएससी का वो पिछले साल से ही चालू हो गया है। और एक और बात है कि हर जो ईयर पास होता जा रहा है उससे एग्ज़ाम की जो लेवल होता जा रहा है वो हाई होता जा रहा है, और कंपटीशन भी बढ़ रहा है। जो जैसे कंपटीशन बढ़ रहा है तो कंपटीटर्स भी बहुत आ रहे हैं। तो एसएससी सीजीएल 2019 का प्रीलिम्स अगर हम 2018 के ऊपर ही सिर्फ बनाएं तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कंपटीशन का लेवल हाई होता जा रहा है। तो अगर हम शिफ्ट्स को एनालाइज करके देखें तो शिफ्ट्स बहुत सारे शिफ्ट्स में मैथ्स बहुत हार्ड था, तो इंग्लिश इजी से लेकर मॉडरेट तक था, और रीजनिंग भी थोड़ा डिफ़िकल्ट था। पिछले बार की तरह रीजनिंग फ्लैट नहीं आए थे, थोड़ा घुमा फिरा के किसी भी शिफ्ट्स में आए थे, और करंट अफेयर्स भी थोड़ा एकदम करंट नहीं आया था, थोड़ा पिछले से भी आया था, मई से आया था, कुछ भी जून से भी आया था। तो अगर हम एसएससी सीजीएल 2019 के प्रीलिम्स को बारीकी से देखें तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि कट ऑफ पिछले बार से 2 से 4 पॉइंट तक का ऊपर जाएगा। अगर हम असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की बात करें तो प्रीलिम्स का कट ऑफ 172 से 174 तक रह सकता है। मैं फिर से बता रहा हूँ, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का कट ऑफ 172 से 174 तक का रह सकता है, और जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर ग्रेड 3 का कट ऑफ कुछ 169 के आसपास रह सकता है। मैं फिर से बता रहा हूँ, जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर का प्रीलिम्स का कट ऑफ 169 के आसपास रह सकता है, और जो मेन पोस्ट है जिसके लिए बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं और बहुत सारे लोग उसको उम्मीद में लगा कर पढ़ाई करते हैं, तो वो है अदर पोस्ट, जिसका कट ऑफ 140 से लेकर 144 तक रह सकता है। मैं फिर से बता रहा हूँ, 140 से लेकर 144 तक ये मेरे कट ऑफ्स का कुछ एस्टिमेशन रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, और बेल आइकॉन का दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आप बेल आइकॉन नहीं दबाएंगे तो आपको अपडेट्स नहीं मिलेगा। मैं एक और बात बताना चाहता हूँ, जो जिन लोगों को ये कट ऑफ के एस्टिमेशन से ऊपर का स्कोर आ रहा है और ये कट ऑफ के एस्टिमेशन के बीच का आ रहा है, और मानो कि कट ऑफ से 2-3 पॉइंट कम भी आ रहा है, तो वो भी अपना प्रिपरेशन जल्दी से शुरू करें, क्योंकि सीजीएल मेंस का एग्ज़ाम बहुत देरी में नहीं होगा, क्योंकि चांस है कि एक और सीजीएल होगा इस साल में, जो सीजीएल 2020, क्योंकि एक साल में सीजीएल नहीं हुआ था।
तो मेंस का बहुत देरी नहीं होगा। तो जिन जिन को प्रिपरेशन करना है वो मेरे चैनल पे ध्यान रखें, मैं अपडेट देता रहूँगा। और प्लीज़ अगर आप इस वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी अगले वीडियो में। धन्यवाद।